नमस्कार दोस्तों, अमेजिंग एंटरटेनमेंट पर एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि 23 मई 2019 को लोकसभा चुनाव का परिणाम आएगा और भारतीय लोक सेवा दल आपका अपना दल है, इसलिए हम सभी निवेशकों भारतीय लोक सेवा दल के सभी प्रत्याशियों को जिताना हम सभी निवेशकों का फर्ज बनता है। तो समस्त भारत के रियल एस्टेट चीट फंड कंपनियों से पीड़ित साथियों से अनुरोध है कि माननीय श्री महेंद्र पाल सिंह जी को जिताने के लिए पंजाब की धरती पर संगरूर में अधिक से अधिक संख्या में पहुँचे। चलो संगरूर 2 मई 2019 को यानी कि कल माननीय अमित गर्ग जी पहुंच रहे हैं और 3 मई 2019 यानी कि शुक्रवार के दिन माननीय रवि शंकर गौतम जी पहुंच रहे हैं और इस वीडियो में माननीय श्री महेंद्र पाल सिंह धानकर जी ने हम सभी निवेशकों को जरूरी जानकारी दी है। इसलिए आप सभी निवेशकों से अनुरोध है कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और लाइक और शेयर इतना कीजिएगा ताकि यह वीडियो सभी निवेशक तक पहुँच पाए। तो चलिए साथियों, शुरू करते हैं यह वीडियो। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि PSEL और अन्य चीट फंड कंपनियों की जानकारी सबसे पहले पाएं। उनु बनावो लीडर पार्लियामेंट भेज दें, इत्थों आपां चाहे दिल्ली भेज दिए ते चाहे चंडीगढ़ विधानसभा च भेज दिए, उत्थे 3 या 4 मिनट बोलन नु मिलदे आ। तुसीं जाणदे हो ना, 3 या 4 मिनट बोलन दा मसला हल होजू। ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਲੀਡਰ ਤਾਂ ਉੱਤੇ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਨਾ, ਉਸ ਲੀਡਰ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਮੋਰਚੇ ਲਾਵੇ। ਅੱਜ ਤੋਂ 35-40 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਲੀਡਰ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਮੋਰਚੇ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਹੋਣ, ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਲੜਦੇ ਸੀ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਐਸ਼ੀ ਭੱਠੇ ਨੇ ਲੀਡਰ, ਇੱਥੋਂ ਗੱਡੀ ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਆ 40 ਲੱਖ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀ ਤੇ ਫਿਰਦਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਹਾਂ, ਟੇਢੀ ਜੀ ਪੱਗ ਬੰਨ ਲੈਂਦਾ, ਇੱਕ ਝੁੱਗਾ ਬਣਾ ਕੇ ਪਾੜ ਲੈਂਦਾ, ਉਵੇਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨੀ ਬਾਈ। ਜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆ ਜਾ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਚ। ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੰਡੀਆਂ ਚ ਆਇਆ ਕਰੂੰਗਾ, ਆਇਆ ਪੱਖੋ ਦੀ ਮੰਡੀ ਚ। ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਸਟੇਜਾਂ ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਮੰਡੀਆਂ ਚ ਤੰਬੂ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆ ਕਰੂੰਗਾ, ਪਿਆ ਕੋਈ 5 ਸਾਲ ਲੰਘ ਗਏ, ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਈ ਜੀ ਉਹ ਕਰੋੜਪਤੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੂੰ ਸੁਗਲ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ, ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਬਣਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇਸ਼ੂ ਤੇ ਲੜਿਆ, 4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੜਦੇ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਗਈਆਂ, ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਗਈਆਂ। ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਇਸ਼ੂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਆਹ ਸਾਡਾ ਪੇਪਰ ਆ, ਘਰ ਘਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਓ, ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਿਓ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਨਹੀਂ, 1-1.5 ਕਿੱਲੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ। ਪਰ ਮੱਥਾ ਐਤਕੀ ਨਾ ਢੱਠਿਆਂ ਨਾਲ ਲਾਇਆ, ਝੋਟਿਆਂ ਨਾਲ ਲਾਇਆ, ਉਹ ਲਾਇਆ ਕਿਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ? ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸੰਘਰਸ਼ੀ ਟੀਮ ਆ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ, ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਯੂਪੀ 'ਚ, ਬਿਹਾਰ 'ਚ, MP 'ਚ, ਉਹ ਲੜਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ 25 ਨਵੰਬਰ 2018 ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਤੇ 1 ਲੱਖ ਬੰਦੇ ਨੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਉਹ ਪਾਰਟੀ 50 ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਚੋਣ ਲੜ ਰਹੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ 7 ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ, ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ, ਸੰਗਰੂਰ, ਬਠਿੰਡਾ, ਫਰੀਦਕੋਟ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ। 10 ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਆ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ, ਚੋਣ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਘਰ ਘਰ ਜਾਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪੈਸਾ ਹੈ ਨਹੀਂ, TV ਚੈਨਲਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ, ਅਖਬਾਰਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਭਰਾਵੋ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਭੀੜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ, ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦਿਓ, ਮੇਰਾ ਪਰਚਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪਰਚਾ ਕਿਸੇ ਕੱਲੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਧੀਆ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪਰਚੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਸਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਇੱਥੇ 10-20 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਲਾਊਗਾ ਵੋਟਾਂ 'ਚ, ਉਹਦੇ ਫੇਰੇ ਖੜੇ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਸਿੱਧੀ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਕਮਾਊਗਾ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ 20 ਕਰੋੜ ਲਾਊਗਾ, ਉਹ 100-200-2000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਕਮਾਊਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ 'ਚ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆ, ਆਪਾਂ ਪੈਸੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਪੈਸੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਜਿਤਾਵਾਂਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਹੋਰ ਕਮਾਊਗਾ। ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਮੁੱਦਾ ਵਿੱਦਿਆ ਦਾ। ਅੱਜ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਵਾਕ ਪੜ੍ਹਾਉਣੇ ਔਖੇ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ, ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲਾਂ ਨੇ ਲੁੱਟ ਮਚਾ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਮਨ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀਆਂ ਫੀਸਾਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਸਕੂਲ ਸਿੱਖਿਆ ਬੋਰਡ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਹੈ, ਨਾ CBSE ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਹੈ, DC ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਵੀ ਫੀਸ ਕਿੰਨੀ ਬਣਾਉਣੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਧਰਨੇ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਮੈਂ ਤੋਂ 3-4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਧਰਨੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਵੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲਾਂ ਤੇ ਨਕੇਲ ਕਸੋ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਵਰਦੀਆਂ, ਹਰ ਸਾਲ ਵਰਦੀ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਵਰਦੀਆਂ 'ਚ ਮੋਟਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਖਾਂਦੇ ਆ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਤਾਬਾਂ, ਜਦੋਂ CBSE ਬੋਰਡ ਇੱਕ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀ
हर क्लास का पांचवी क्लास का चाहे चौथी का सारे स्कूलों एक सिलेबस क्यों नहीं बई क्योंकि लुट नहीं होंगी कमीशन है किताबा चो कॉलेज यूनिवर्सिटिया यह लीडर के हिस्से आ लुट मची हुई है साड़ी ते सरकारी स्कूलों का म्यार बिल्कुल डिग चुकया कोई भी गरीब तो गरीब बंदा भी यह कहता सरकारी स्कूल च जवा के ना पढ़ाइए क्योंकि उत्थे जीवन खराब करने वाला काम है इत प्राइवेट हस्पतालों का काम है परिवार च एक जी ढिला हो जाए बीमार हो जाए सारा टब्बर मरने वाला हो जाता भी यदा इलाज कमें करावे सरकारी हस्पतालों च इलाज है नहीं उत्थे तां इक बस फरला कट के दिंदे ने लो भी फारग करता तू डीएमसी लै जाओ उन्हू सीएमसी लै जाओ इन मोहाली लै जाओ इन अमर च लै जाओ फिर उत्थे जाके मरीज नू बाद च देखदे आ पहला वो बैठे काउंटर ते कहंदे पैसे भर दो जी लख रुपया भर दो दो लख भर दो पचास लख भर दो गरीब कोले हुण तां भरन ते बहुत मौतां हो रही ने इलाज कमी पिंडां च आपां आम ही आ जदों बंदा कहंदा पैसा घर दा मूंह दूजे पासे हो जू बस इहदे घर ही सेवा कर लो आ कह के सार के असीं बहुत आपके परिवार के जिया का इलाज करने कनिया रुक जाने क्योंकि सरकार के हेल्थ डिपार्टमेंट का किसी प्राइवेट स्कूल हस्पताल के उत्ते कोई कंट्रोल नहीं बैड का जिन्ना मर्जी चार्ज लै लैन जवाब देवे दिते नहीं जाता डॉक्टर तो रब न कौन जवाब दिता बी तो जो वो कह दिता जी बैड का 5000 है तो आप भरना पैदा जिन्हें ने टैस्ट कह देंगे ने टैस्ट देने पैदे जिन्या किताब जिन्हें ने दूजा कह देंगे जी ये दवाइया बहरों आनगियां उन्हें ने अपन लैनिया पैदा ने क्योंकि हस्पतालों के भी लीडर के हिस्से आ इस करके थोनू बेनती करना आ बदला ले ये बदला आए नहीं वो बदला ले ये भी इस बार जी पिछली बार फलाना सी इस बार ढींसा जत्या दो जा इस बार केवल टेलो उहेदा बदला नहीं जदों गरीबा दिया वोटा ने तो अमीर क्यों जित दिया मैं समझ नहीं गरीबा दिया वोटा ना गरीब जितना चाहिए अमीरों को वोटे नहीं वोटे ही गरीबा को चाहे वह छोटा किसान हो चाहे वह मजदूर होट साड़ी लेके जाते अमीर बंदे हूँ बीबी हरसिमरत कौर बादल जित हो गई है की कर उन्होंने की कर मैं तो दसो गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी कराई हक मंगते सिंह से गोली चलाई वोटा पा दिया कमें पैसे साड़ी गरीबी का नजायज फायदा उठाएंगे किसी गरीब को 1000 रुपये की वोट खरीदेंगे किसी को 500 की खरीदेंगे किसी को कुछ लालच दे देंगे फिर मुड़ के इतने आएंगे भरावो एक वोट है थोड़े को भी 19 मई तक थोड़ी पुछ गिस है उसके बाद किसी ने नहीं पुछनी मेरी थोनू बेनती है मेरा थोड़े ना वादा आम बंदा दानगढ़ पिंड है पिंड के रहना किसी बार शहर तो मेरी रिहायश नहीं उस पिंड की रहा रहूंगा जिन्ना चिर मरना नहीं पर बेनती थोड़ी करना आया एक बार मौका दे दो इन्हों लीडर दसागे कि लीडर कमें बनी दा जे पार्लीमेंट के 3 मिनट बोलने मिल गए ना उस बाद पार्लीमेंट के बाहर आके मोर्चे लावे जे गल नहीं सुनगे पर एक बार मौका तो दे दो ना अमीर मौका दिता आप अकालिया केवल सिंह ढिलों नू 10 साल MLA रखिया परमिंदर सिंह ढींसा 5 साल 5 बार MLA रहा की करता पहला जो प्यो है MLA रहा MP रहा की करिया भगवंत मान भी आप पिछली बार जताया इस बार मैं तो बेनती करता एक बार मैनू भी मौका दो वोटा पाओ मैं ना बिकिया ना बिका ना रुकिया ना रुका ना चुकिया ना चुका 16 परचे आ 8 बारी जेल भेजा किसी भुक्की फीम के केस च नहीं गया मैं गया जिहड़ियां कंपनियां सरकारां ने खड़ियां कीतियां सी उन्हां दियां प्रॉपर्टियां जब्त करा के बकिया के लोगों को पैसे दवाउण लई पर की करां लीडर उत्तों इन्हां दे कोल पैसे चुके लैके इन्हां दे हत्थे बह जांदे आ अपने कोले कोई पावर नहीं आपां नूं तां होम गाड़ियां फड़ के कहिंदा चलो सरदार जी बैठो करां उधर बैठा लैंदे पर जे पावर दे दोगे एक वादा करदा नजारा लिया उत्थों दे भी लीडर इहो जे हुंदे आ क्योंकि आपां नूं परवाह कासे दी नहीं एक उच्चे रब तों डरदे आ होर किसे तों डरदे नहीं पैसा खरीद नहीं सकदा मौत एक दा कितना आउणी आ मार ही देणगे जे मैं मरूंगा तां 10 होर उठणगे इन्ना वादा करदा बस एक बारी भारतीय लोक सेवा दल नूं वोट करियो जिथे भी तुहाडे रिश्तेदार बैठे आ तुहाडे दोस्त मित्र बैठे आ उहनां तक सुनेहा पहुंचायो भी चोण निशान टैलीफोन भारतीय लोक सेवा दल दा कैंडीडेट दास महेंद्रपाल सिंह पिंड दानगढ़ आ इक मौका मंगण आया इन्नियां बेनतियां कोई उच्चा नीवा बोलिया गया होवे माफ करियो वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की। तो साथियों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रहे आइकॉन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी दबा लें ताकि PACL और अन्य चिटफंड कंपनी से जुड़ी जानकारी आप लोगों को मिलती रहे।